ऐसे ऐसे कैसे वैसे जैसे जैसे मैं पढ़ूं मेरे दिल में जो मेरी आंखें भी पढ़े तेरी आंखों को। क्या ये महफिल में बैठे या उठे दौड़े जाने को है। तेरी आंखों में तारीफों की तलाश है। मेरी महफिल तेरे जाने से वीरान है। मैं बस शायर बना हूँ सिर्फ तू सुनने आए तो। शायद शायर बना हूँ सिर्फ तू सुनने आए तो।